अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अपने रिंग नेक पैरट्स पेयर को मेल एंड फीमेल को बाउंड कैसे कराया जाए। तो बहुत से लोग रिंग नेक पैरट्स ले आते हैं लेकिन उनसे ब्रीड इस वजह से नहीं ले पाते कि उनके पैरट्स आपस में बाउंड नहीं हो रहे होते हैं। तो रिंग नेक्स को बाउंड करने के लिए दो चार चीज़ें जहन में रखना लाजमी है। उनमें से पहली ये कि आपका पेयर बिल्कुल रेडी होना चाहिए, मेल एंड फीमेल दोनों रेडी होनी चाहिए, उन लोगों की मोल्टिंग वगैरह पूरी कंप्लीट होनी चाहिए। अगर आपके पेयर में से किसी भी एक पार्टनर की मोल्टिंग नहीं कंप्लीट, मींस कि अगर एक पार्टनर की मोल्टिंग कंप्लीट है और दूसरा मोल्टिंग कर रहा है तो वो बाउंड नहीं होंगे। उससे आपका नुकसान ही ये होगा कि आपका जो पार्टनर जिसकी मोल्टिंग वगैरह कंप्लीट हो वो बिल्कुल रेडी है, वो दूसरा पार्टनर पर डोमिनेंस ले जाएगा और उसको शायद मारना शुरू कर दे। तो पहली चीज़ आपने ये ध्यान में रखनी है कि आपके पेयर में से दोनों पार्टनर मोल्टिंग वगैरह कंप्लीट करके बिल्कुल रेडी होने चाहिए। दूसरी चीज़ कि ब्रीडिंग सीज़न का करीब करीब होना। पैरट्स ऑफ सीज़न में कभी भी बाउंड नहीं होता। मिसाल के तौर पर अगर बहुत सख्त गर्मियाँ हैं या बरसातों का मौसम है, ऑफ सीज़न है, तो उसमें अगर आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपका पेयर बाउंड हो जाएगा तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आप लोगों को एक ख़ास सीज़न का इंतज़ार करना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर अगर ब्रीडिंग सीज़न जनवरी से शुरू होता तो परिंदे जाके नवंबर दिसंबर से बाउंडिंग करनी शुरू करेंगे। कुछ नवंबर दिसंबर में ही बाउंड हो जाएंगे, कुछ जाके जनवरी में या बिल्कुल पीक पे जब ब्रीडिंग सीज़न होगा तब जाके बाउंड होंगे। तो आप लोगों ने ब्रीडिंग सीज़न का या बाउंडिंग के सीज़न का भी ख्याल रखना। ऑफ सीज़न में कभी पैरट्स बाउंड नहीं होता है। तीसरी चीज़ कि आपके पैरट की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स, कैल्शियम, प्रोटीन, सारी चीज़ें पूरी होनी चाहिए। ये दो तीन चीज़ों का आपने बड़ा ख्याल करना है। उसके बाद अगर ब्रीडिंग सीज़न आ जाता है तो आपके पैरट्स बाउंड नहीं है तो आप लोगों ने एक चीज़ करनी है। जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं कि दो केजेस हैं, उनके दरमियान जाली है, साइड बाय साइड केजेस हैं। आप लोगों ने एक पार्टनर को, मेल को, एक खाने में डाल देना है, उसके साथ वाली फ़ीमेल को जिसके साथ आप बाउंड कराना चाह रहे हैं मेल को, फ़ीमेल को दूसरे खाने में डाल देना चाहिए। साइड बाय साइड केजेस में लगा देंगे और 10-15 दिन आप लोग उनको साइड बाय साइड केजेस में रहने देंगे। उसके बाद आपने फ़ीमेल को उठाना है और उठा के मेल के केज में शिफ्ट कर देना है। इससे ये होगा कि 10-15 दिन अलग रहने के बाद जब ब्रीडिंग सीज़न के दौरान वो एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होंगे तो वो ऑटोमेटिकली एक दूसरे के साथ बाउंड होना शुरू हो जाएंगे। अब आप लोगों को पता कैसे लगेगा कि मेरा पेयर बाउंड हो गया है कि नहीं? तो ज़रूरी नहीं है कि पैरट्स एकदम ही केज में सोते साथ ही एक दूसरे से फीडिंग कर लें या मैटिंग कर लें। कभी कभार फीडिंग में और मैटिंग में टाइम लग जाता है। वो प्रॉपर जब उनके हार्मोन्स एक्टिव होते हैं वो तभी जाके करते हैं। तो आपका पैर अगर फीड का जो बाउल होता है या पॉट होता है उनमें से फीड शेयर कर देते हैं, मतलब सीड खाते वक्त एक दूसरे को मारते नहीं हैं, दोनों एक साथ बैठ के खाते हैं, दोनों एक साथ स्टिक पे बैठते हैं, एक दूसरे को मारते नहीं हैं। तो इसका मतलब है वो दोनों एक दूसरे के साथ कंफर्टेबल हो गए और एक दूसरे को मार नहीं रहे। तो ये एक गुड साइन है। इसका मतलब ये है कि आपका पेयर करीब बाउंड हो जाएगा। एंड अगर ये सारी चीज़ें करने के बाद भी आपका पेयर बाउंड नहीं हो रहा तो वैसे तो बार बार पेरेंट्स की जगह चेंज करना रिकमेंडेड नहीं है, लेकिन मेरे साथ एक दो मरतबा कुछ पेयर्स में ऐसा सीन आया है कि वो बाउंड नहीं हो रहे थे कि कोई एक आध पार्टनर एक्टिविटी या मूवमेंट में नहीं आ रहा था, दूसरा पार्टनर रेडी था, तो मैंने जस्ट सिंपली ये किया कि उनकी जगह चेंज कर दी। मतलब जिस खाने में थे उस खाने से हटाकर दूसरे खाने में मैंने उनको डाल दिया। तो उससे ये हुआ कि जो पार्टनर एक्टिविटी या मूवमेंट में नहीं था वो भी प्रॉपरली एक्टिव हो गया। तो कभी कभार कोई पेरेंट किसी चीज़ से स्ट्रेस में आ जाता है, क्या पता वो उसके केज की साइड की इन्वायरमेंट जो है या किसी चीज़ से की वजह से वो कंफर्टेबल ना हो, इस वजह से वो बाउंडिंग में या मूवमेंट में नहीं आ रहा हो, तो केज चेंज करना भी हेल्पफुल हो सकता है। और अगर ये सारी चीज़ें करने के बावजूद भी अगर आपका पेयर बाउंड नहीं हो रहा तो इसका एक हल ये भी है कि आप नेचुरली बाउंडिंग भी करवा सकते हैं। नेचुरल बाउंडिंग भी वो आप ऐसे कराएंगे कि आपके पास जितने भी पीसेस हैं, मेल्स और फीमेल्स जो आपस में बाउंड नहीं हो रहे, उन सबको आपने एक खुली एवरी में या खुले पिंजरे में छोड़ देना है। और इससे ये होगा कि वो खुद नेचुरली एक दूसरे के साथ बाउंड हो जाएंगे। जो मेल जिस फीमेल की तरफ अट्रैक्ट होगा या जो फीमेल जिस मेल को एक्सेप्ट करेगी उसके साथ बाउंड हो जाएगी नेचुरली। और रिक्वायर्ड रिजल्ट करने के लिए कभी कभार हम लोगों को फोर्सफुली बाउंड करना पड़ता है।
तो उसके लिए मैंने आपको जो 2-4 चीज़ें बाउंडिंग के लिए लाज़मी होती हैं वो मैंने वीडियो के शुरू में बता दी हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। जिस दोस्त ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब करना है दोस्तों। मिलते हैं इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर दोस्तों एंड अल्लाह हाफिज़।